बच्चे की खांसी 2 हफ्ते से जा ही नहीं रही। हर पेरेंट सोचता है वेदर चेंज है, ठंड लगी होगी, लेकिन अगर कॉफ बार बार आ रही है, स्पेशली रात में या सुबह, तो एलर्जी हो सकता है। और एलर्जी का रीजन छुपा होता है आपके ही घर में। टॉप 5 एलर्जेंस जो कॉफ ट्रिगर करते हैं: डस्ट और डस्ट माइट्स, स्पेशली फ्रॉम पिल्लोस, मैट्रेसेस, टफ टॉयज। सीजनल पोलन्स, जब भी मौसम बदले सिम्टम्स बढ़ जाते हैं। कॉकरोच विच आर हिडन इन द किचन विद अनवॉश्ड डिशेस, हाँ ये भी एलर्जिक कॉफ का मेजर रीजन है। कैट या डॉग का डैंडर, अगर पेट है तो चेक जरूरी करें। फंगस या मोल्ड, डैम्प वॉल्स या बाथरूम से आ सकता है रिएक्शन। अगर आपका बच्चा इन चीज़ों में कांटेक्ट में हो, सेव करो ये रील और फॉलो करो हमारा पेज को। नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कैसे पहचानना और एलर्जी कम कैसे करें।